भारतीय सेना का एक जवान छुट्टियों में शिप से अपने घर लौट रहा था। शिप समुद्र के बीचों बीच था और सभी यात्री सफर का मजा ले रहे थे। तभी अचानक जहाज में गैस लीक हो गई और एक जोरदार धमाका हुआ और शिप का कंट्रोल सिस्टम फेल हो गया। कैप्टन ने हालात को समझते हुए ऐलान किया, शिप तभी दोबारा स्टार्ट हो सकती है जब कोई पानी में जाकर इसका प्रोपेलर मैन्युअली घुमाए। सभी यात्री डर के मारे रोने लगे। तभी जवान ने फौरन डेक की रेलिंग से समुद्र में छलांग लगा दी और पूरी ताकत से प्रोपेलर घुमाना शुरू किया। कुछ ही मिनटों में शिप की मशीनें फिर से चालू हो गईं। सभी की जान बच गई, लेकिन किसी ने जवान को लाइक